तो गाइस ये रही अपनी गाड़ी, तो उसको स्टार्ट करते हैं अभी। ये जो आवाज आ रही ऊपर साइड से आ रही है। सो हेलो गाइस, मेरा नाम है मोहित और स्वागत है आपका मेरे नए ब्लॉग में। होप करता हूँ सब लोग बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने घरों में मौज ले रहे होंगे। तो आज का ये जो वीडियो है वो मैं बना रहा हूँ अपनी गाड़ी को लेकर। थोड़ा मैं परेशान हूँ क्योंकि मेरी गाड़ी जो RTR 204 भी है 2024 मॉडल, तो उसमें ना उसके इंजन से कुछ अजीब अजीब आवाजें आ रही हैं यार। जैसे कि मैं 10 से 15 किलोमीटर गाड़ी चला लूँ, जैसे सुबह उठता हूँ, गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, गाड़ी अच्छी चलती है। उसके बाद जैसे ही मैं 10 से 15 किलोमीटर गाड़ी चला लूँ, उसके बाद इंजन से आवाज आने लगती है टिक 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 करके। वो पता नहीं आवाज कहाँ से आ रही है, मुझे उतना नॉलेज इंजन के बारे में नहीं है। सो गाइस, अगर आप भी सेम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं या फेस कर चुके हैं तो प्लीज, अगर आपके पास सोल्यूशन है, प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, तो मैं अपने एजेंसी में जाऊं और मैकेनिक्स को बताऊं कि ये दिक्कत आ रही है, तो वो उस चीज को पूरा सोल्व कर पाए। तो चलिए मैं आपको आवाज सुना देता हूँ गाड़ी में कैसी आवाज आ रही है। तो गाइस ये रही अपनी गाड़ी, तो उसको स्टार्ट करते हैं अभी। ये जो आवाज आ रही ऊपर साइड से आ रही है। तो गाइस बहुत हल्की सी आवाज है अभी, लेकिन अभी मैं थोड़ी देर अगर चला लूँ बाइक को तो ये आवाज बढ़ जाएगी बहुत ज्यादा। इस साइड से सुनाता हूँ मैं। और ये ऊपर साइड से आ रही है थोड़ी टिक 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 करके, मतलब ऐसा ही कुछ है। इसको मैं बंद कर देता हूँ फिलहाल। तो गाइस ये दिक्कत है गाड़ी में। और अगर आपके साथ भी अगर ऐसा हो रहा हो और या फिर आपके साथ ऐसा हुआ हो आपकी गाड़ी में, आपने ठीक करा लिया, तो गाइस मुझे भी बता देना, मैं क्या कर सकता हूँ उसके बारे में।